हेलो फ्रेंड्स, डेनी क्लासेज में आपका स्वागत है। दोस्तों, राजस्थान हाईकोर्ट एलडीसी एग्ज़ाम में आपके कितने की स्पीड में कितने नंबर आएंगे उसके बारे में हम डिटेल से बात करेंगे। कितने की स्पीड होगी, कितने नंबर बनेंगे, क्या एक्यूरेसी है, इसके बारे में डिटेल से बात करेंगे ताकि आपको पता लगे किस स्पीड में आपके कितने नंबर आ जाएंगे। तो इसको हम विस्तार से डिटेल से देखते हैं। अच्छे से आप इसको समझते हुए चलना। फुल स्क्रीन पे हम इसको सोल्व करते हैं, अच्छे से इसको देखते हैं। अब दोस्तों, हमें इस चीज़ को समझते हुए चलना है। देखो, आपके बता रखा है कि गति एवं दक्षता परीक्षा के आयोजन की विधि, मेथड ऑफ कंडक्टिंग स्पीड एंड एफिशिएंसी टेस्ट। ध्यान से समझना इस चीज़ को। आप सारी चीज़ें अच्छे से समझा रहा हूँ, एक एक चीज़ अच्छे से समझ लो। कृतिदेव 010 हिंदी में टाइपिंग होगी और इंग्लिश में हम बात करेंगे कैलिबरी पर होगी। तो जब आप टाइप करो कृतिदेव 010 पे करो, इंग्लिश में कैलिबरी पे करो, ठीक है। उसके बाद आप ध्यान दोगे कि 8000 की डिप्रेशंस पर आवर और कंप्यूटर, इसके बारे में अच्छे से मैं आपको समझाऊंगा। ये 8000 की डिप्रेशंस पर आवर ऑन कंप्यूटर क्या है, इसके बारे में हम डिटेल से बात करते हुए चलेंगे। देखो, इसको अच्छे से समझना। कई स्टूडेंट्स के कमेंट आते हैं। देखो, अच्छे से समझो इस चीज़ को। हिंदी की टाइपिंग होगी, इंग्लिश की टाइपिंग होगी। 5 मिनट की हिंदी की, 5 मिनट की इंग्लिश की। देखो, अच्छे से बता रखा है कि मैक्सिमम मार्क 25-25, मतलब इन दोनों को मिलाकर आपके कितने नंबर आ सकते हैं? अधिकतम 50 नंबर आ सकते हैं, दोनों में 25-25। अब इसमें देखो आगे क्या लिखा हुआ है। आगे इन दोनों बॉक्स को मिलाकर लिखा हुआ है। आप अच्छे से समझना, इसको अच्छे से देखना। आगे जो लिखा हुआ है आपके, इसको अच्छे से समझोगे आप, तब आप समझ जाओगे कि ये दोनों बॉक्स है, ये दोनों बॉक्स, इसको मिलाकर लिखा हुआ है कि SC ST और PH कैंडिडेट्स मिनिमम मार्क्स 20, कितने? 20, मतलब 50 में से 20 हैं। 25 में से 20 मत समझ लेना, 50 में से 20 हैं। दोनों को मिलाकर कम से कम 20 नंबर आने चाहिए। और अदर कैंडिडेट्स के 22.5, ये देखो ये लिखा हो, ये 22.5 आने चाहिए। अच्छा, इस चीज़ को समझना, अच्छे से समझाऊंगा भी कि मतलब आपके 50 में से कम 20 नंबर आए तो आप पास हो जाओगे। मतलब एफिशिएंसी वाले में आप 50 में से 50 लिए और यहाँ 20 लिए तो 70 नंबर आपके बनते हैं। इस तरह से मैं आपको बता सकता हूँ, समझ सकते हैं इस चीज़ को। क्योंकि एफिशिएंसी में आप अच्छे से मेहनत करो, किसी को टाइपिंग बिल्कुल भी नहीं आ रही, 20 नंबर आए तो वो पास तो हो ही सकता है। अब इसको डिटेल से समझना है कि नंबर आएंगे कैसे आपके। देखना, आपके यहाँ पे दे रखा कि 8000 की डिप्रेशंस पर आवर, ठीक है। इसको ऐसे निकालेंगे हम। मान लो आपने टोटल शब्द लिखे, टोटल आपने की डिप्रेशन लगाई। की डिप्रेशन की बात करेंगे 1600। की डिप्रेशन का क्या मतलब हो गया? जैसे मैंने बोला वंस अपॉन ए टाइम। मैंने क्या बोला? मैंने बोला वंस, ONCE, वंस। फिर मैंने बोला अपॉन, UPON, वंस अपॉन ए टाइम। मैंने ये बोला वंस अपॉन ए टाइम, ठीक है। मैंने ये बोला। अब ध्यान देना, वंस में कितने अक्षर? 4 अक्षर। स्पेस मारा, स्पेस मारने के बाद अपॉन लिखा, तो 4 तो अक्षर वंस के, 1 स्पेस के, 5 हो गए। फिर अपॉन में वापस 4 अक्षर, 1 स्पेस के, 5। ए में 1 अक्षर स्पेस, टाइम में 4 अक्षर स्पेस। तो ये जो हम बात करें 5 की डिप्रेशंस करते हैं, उसको एक वर्ड माना जाता है। 5 की डिप्रेशंस हमने कर दी। जैसे वंस लिखा, स्पेस दबा दिया, स्पेस भी काउंट होगा, ध्यान देना। 5 की डिप्रेशन कर दी, एक शब्द हमारा कंप्लीट हो गया। तो ऐसे ही आपके टोटल की डिप्रेशंस हो गई, हम बात करेंगे 1600 हो गई, ठीक है। 1600 आपकी हो गई, हमने बात की। कितने समय में हुई? 60 मिनट में हुई। देखा, पर आवर लिख रखा 60 मिनट में। तो आपकी स्पीड निकल के आ गई 26.66 की स्पीड निकल के आपके आ गई। ये आपकी स्पीड निकल के आ गई 26.66, मतलब 26 या 27 की स्पीड मान सकते हो आप। 27 की स्पीड में आपके 20 नंबर आ जाएंगे। अगर आपकी एक्यूरेसी अच्छी है, शब्द आपने गलत नहीं लिखे, तो 27 की स्पीड में आपके कितने नंबर आएंगे? 20 नंबर आएंगे 50 में से। अब और समझना, इसको आगे समझना। 8000 की डिप्रेशंस पर आवर, ठीक है। आपने लिखे 1600 शब्द। टोटल कितने शब्द आपने लिखे? 1600 शब्द हो गए आपके पास। टोटल की डिप्रेशन मान लो, एक टोटल की डिप्रेशन आपने 1600 करी, 40 आपके टोटल मिस्टेक्स आ गई उसमें। तो हम बात करेंगे 1560 हमारे पास हो गए टोटल। 1560 भाग 60, 1560 राइट शब्द है।
26 की स्पीड निकल कर आ गई। इस तरह से ये काउंट होगा, इस तरह से निकलेगा। मतलब 1600 टोटल है, 40 गलत है, 1560 सही है। 1560 भाग 60 बराबर 26 निकल कर हमारे पास हमारा ये रिजल्ट आया। और इसको समझते, देखो इसको इस तरह से समझो, जो आपके 5 मिनट की टाइपिंग होती है उसमें आपका रिजल्ट किस तरह से निकाला जाता है। 5 मिनट की टाइपिंग में कैसे निकलेगा, आपने टोटल शब्द टाइप करे, टोटल आपने की डिप्रेशन बोलेंगे हम, कितनी है हमारे 1500 है, ठीक है। 1500 मैंने अभी आपको समझाया था कि 5 से इसको डिवाइड करेंगे, क्योंकि हम बात करेंगे एक वर्ड की बात करेंगे, तो अब जब आप 5 की डिप्रेशन कर लेते हो तो एक वर्ड हो जाता है, एक शब्द हो जाता है उसका। तो 1500 भाग 5 बराबर हमारे पास आ गया 300 आ गया, 300 निकल कर आया। ये 1500 है जो टोटल आपने की डिप्रेशंस की हैं, ठीक है। 300 की बात करें, 300 माइनस 20 है, 20 मानो आपने गलतियां कर दी होगी, एक तरह से हम देखें कि 20 आपने गलतियां कर दी होंगी। तो टोटल जो आपने राइट की डिप्रेशंस करी, टोटल राइट वर्ड आपके पास हो गए 280। 280 कितना समय, 5 मिनट, कितना समय 5 मिनट, बराबर 56 की आपकी स्पीड आ गई। कितने की स्पीड आ गई, 56 की स्पीड आ गई। इस तरह से आप भी इसको निकाल सकते हो। जैसे कैसे निकालोगे, जैसे मान लो आपने की हम बात करेंगे 27, अभी जैसे हमने आपको निकाल के बताया, मैंने आपको निकाल के बताया कि 27 की स्पीड 20 नंबर बनेंगे आपके। 27 की स्पीड की बात करेंगे कितने नंबर बनेंगे, 20 नंबर बनेंगे। डबल कर दो, हम बात करेंगे आपकी 54 की स्पीड हो जाएगी, 54 की स्पीड हो जाएगी तो 40 नंबर बन जाएंगे। इस तरह से हैं। 41 की स्पीड होगी 30 नंबर बनेंगे। हम बात करेंगे 68 की स्पीड होगी तो 50 नंबर बनेंगे। 68 की स्पीड का मतलब सीधा साधा हो गया, 68 की स्पीड है, अच्छी खासी एक्यूरेसी है। अगर आपकी मैं बात करूं 70 की स्पीड है और 90 प्लस एक्यूरेसी है, तो लगभग पूरे चांसेस है आपके पूरे में से पूरे नंबर आ जाएंगे। जैसे किसी स्टूडेंट है उसके हम बात करें स्पीड आ रही है 70 की स्पीड है, एक्यूरेसी 95 उसकी एक्यूरेसी आ रही है, तो उसके पूरे में से पूरे नंबर इसमें आ जाएंगे। ये आपको ध्यान रखना है। तो ये सारी चीज़ें जो मैंने आपको बतानी थी वो मैंने आपको बता दी। अब जो भ्रम फैला हुआ है 30-35 की स्पीड में पास हो जाते हैं क्या, तो उसको ऐसे समझ लो, ये देखो इसको ऐसे समझ लो कि हम बात करेंगे आपके, देखो ये लिखा हुआ SC ST PH 20 मार्क्स मिनिमम चाहिए 50 में से, और इनको अदर कैंडिडेट्स OBC जनरल की बात करें 22.5 से ही हैं। ये कैसे आ जाएंगे आपके, ये हम बात करेंगे, ये देख लो 27 की स्पीड होगी तो 20 नंबर आ जाएंगे। तो मतलब आप ये मान के चलो 27 का मतलब हो गया जो अच्छी खासी एक्यूरेसी के साथ आती हो। तो आप इसको ऐसे समझ लो, अगर आपकी स्पीड लगभग 30 की है और 90 प्लस एक्यूरेसी आ रही है तो आपके 20 नंबर आएंगे। 60 की स्पीड है तो आपके 40 नंबर आएंगे। तो 50 लाने के लिए 70 और अच्छी एक्यूरेसी, तब आपके नंबर आते हैं। देखो होता क्या है, स्टूडेंट कंफ्यूज इसलिए हो जाते हैं, जो अदर्स एग्ज़ाम होते हैं, दूसरे एग्ज़ाम होते हैं, जैसे हम बात करें SSC के एग्ज़ाम्स हो गए, राजस्थान में भी RSM SSB कोई भी एग्ज़ाम, जैसे स्टेनो की देख लेते हैं, हम बात करते हैं, LDC की बात कर लेते हैं, उनमें जो टाइपिंग होती है और हाई कोर्ट में टाइपिंग होती है उसमें फ़र्क होता है। वहाँ अगर आपकी 30-35 की स्पीड है तो वहाँ आपके नंबर आ जाते हैं, अच्छे आ जाते हैं, काफ़ी अच्छे नंबर आ जाते हैं। लेकिन जब हाई कोर्ट की बात की जाती है ना, तब 30-35 की स्पीड में आपके नंबर अच्छे नहीं आते हैं, वो सिलेक्शन वाले नंबर नहीं आते हैं। सिलेक्शन वाले नंबर के लिए मैं आपको कई बार बोल चुका हूँ कि 50 प्लस स्पीड आप रखो, तब जाकर आपके अच्छे नंबर आएंगे। इसलिए यहाँ पर टाइपिंग अहम होती है, महत्वपूर्ण होती है। टाइपिंग का काफ़ी महत्वपूर्ण रोल आपके राजस्थान हाई कोर्ट LDC में होता है। अदर एग्ज़ाम में क्या होता है कि पेपर पास कर लिया, अब टाइपिंग में इतना इश्यू नहीं है, टाइपिंग तो निकल जाएगी। हाई कोर्ट में क्या होता है, पेपर नॉर्मली पास हो जाता है, लेकिन जब टाइपिंग करते हैं उसमें बड़ा जोर आता है, उसमें काफ़ी मेहनत करनी पड़ती है। तो इस चीज़ को आप समझना, कई बार मैं बता चुका हूँ, एफिशिएंसी में आप थोड़ी मेहनत करोगे, थोड़े प्रयास करोगे, एफिशिएंसी में आपके 50 में से 50 स्कोर आप कर लोगे। एफिशिएंसी में आपके 50 में से 50 स्कोर हो जाएगा, बड़ी बात नहीं है। एफिशिएंसी में 50 में से 50 आप लिया होगे। ये जो नंबर है ये 10 मिनट की एफिशिएंसी होती है, ये वाले नंबर आपके 10 मिनट की एफिशिएंसी होगी, टाइपिंग के बाद होती है। यहाँ 50 में से 50 नंबर लाए जा सकते हैं। ये 50 में से 50 लाने के लिए आज से डेनियल क्लासेस की ऐप पर भी न्यू वीडियोज़ डलने शुरू हो जाएंगे। आज रात 9 बजे आप चेक करना,
न्यू वीडियोज़ आपको एफिशिएंसी के मिलेंगे। केवल 499 रुपये प्राइस जिसमें रखी गई है। आप डेनियल क्लासेस की ऐप में सर्च करना, प्ले स्टोर पर जाना, सर्च करना डेनियल क्लासेस ऐप, वहाँ जाएगी। वहाँ आप कोर्स में जाओगे, एफिशिएंसी के कोर्स में जाओगे, वहाँ आपको न्यू वीडियोस मिलेंगे और यहाँ मेहनत करोगे 50 में से 50 आ जाएंगे। बड़ा मुद्दा नहीं है, बड़ा मुद्दा यही है यहाँ 50 में से 50 लाना। उसके लिए काफ़ी मेहनत प्रयास करने पड़ते हैं। तो जो स्टूडेंट 210 नंबर वाले हैं, 220 नंबर वाले हैं, उनको बहुत ही ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी, क्योंकि जैसे ही रिजल्ट आया उनका सिलेक्शन हो गया, फिर आपके लिए इम्पोर्टेंट रहेगा कि यहाँ भी अच्छे नंबर लाओ और यहाँ तो 50 में 50 लाने ही लाने हैं। यहाँ भी टाइपिंग में भी पूरे प्रयास करो कि आपके पूरे में से पूरे नंबर, अच्छे नंबर आपके यहाँ पर आ जाएं। तो दोस्तों टाइपिंग के बारे में जो चीज़ें इंपॉर्टेंट चीज़ें सारी बता दी, एफिशिएंसी के बारे में बता दी, किस तरह से नंबर जुड़ते हैं। समझ गए होंगे कि 25, 30, 35 की स्पीड में अच्छे खासे नंबर नहीं आएंगे, इसलिए प्रयास करो, हिंदी इंग्लिश दोनों के प्रयास करो, अच्छे नंबर लाओ। और वीडियो जितना ज़्यादा हो सके आप इसको शेयर कर दो, जितना हो सके वीडियो आप शेयर ज़रूर कर दें। धन्यवाद।